हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। वाह देखो, ये इतने सारे खिलौने, इतने सारे टॉय, देखो कितने अच्छे लग रहे हैं। चलो दोस्तों, इन खिलौनों को खरीदते हैं। चलो, ये वाला कितने का है? ये वाला कितने का है? ये 3 रुपए का। ओ नाइस, ये देखो 3 रुपए, 3 रुपीज का है ये वाला। चलो इसको हम लेते हैं। और ये कितने का है? ओ नाइस, ये 5 रुपए का है। वाह, ये हमें दे दो। और ये कितने का है? ये ऑटो। और ये डंपर, ये जिसमें हॉर्स बैठा और लायन बैठा, ये कितने का है? 10 रुपए का। ओ ये भी हमको दे दो। चलो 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 चलो, ये 10 वाला हमें भी दे दो। और ये ट्रैक्टर, इतना बड़ा ट्रैक्टर, ये कितने का है? वाह नाइस, ये तो बहुत बड़ा और बहुत, ओ वाह वेरी नाइस। देखो दोस्तों, कितना बड़ा और अच्छा सा ट्रैक्टर है। ये कितने का है? ओ 20 रुपए का। चलो ये हमको दे दो। ये कौन लेना चाहेगा? चलो इनको दे दो। हाँ हाँ, ये मेरा दोस्त, इसको हमको देना है। चलो ये तुम ले जाना भी। और दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखे रहो क्योंकि बहुत आगे मजा आने वाला है। ये देखो स्पाइडरमैन, जो कि ये बजाएगा, ये ड्रम बजाएगा, जो कि बहुत ही अच्छा और प्यारा सा है। तो दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो जल्दी से। ये कितने का है? वाह नाइस, ये 20 रुपए का है। ओ देखो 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 देखो, अरे ले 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 ले, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। कितना अच्छा और प्यारा सा बजा रहा है। वाह, ये हमको दे दो। चलो ये वाला भी लेते हैं। ये कौन लेगा? ये हाँ, इस बच्चे को हम देंगे, ये अपने छोटे से दोस्त को हम देंगे। और देखते हैं, वाह ये सब क्या है? इतने सारे खिलौने, वाह।